ट्रेन आज बहुत भीड़ जाएगी। देखिए अभी फिलहाल देखने को मिलेगा बहुत भीड़ है, क्योंकि आज ब्लैक डायमंड एक्सप्रेस कैंसिल है। इसलिए ये बर्दवान बर्दवान पानागढ़ खाना जंक्शन से ये कट जाएगी। खाना जंक्शन से ये मातारा की ओर चल जाएगी आजिमगंज। और ब्लैक डायमंड जो धनबाद जाती है हावड़ा से, वो आज कैंसिल है। डाउन अप दोनों कैंसिल है, जाने और आने वाला दोनों टाइम कैंसिल है। इसलिए आज ये अजीमगंज धन देवता एक्सप्रेस